क्या आपको पता है कि उंगलियां चटकने पर उनमें से इस तरह की आवाज़ क्यों निकलती हैं? और कभी आपने ये सोचा है कि एस्ट्रोनॉट के स्पेस सूट का वजन बिना एस्ट्रोनॉट के कितना होता होगा? और स्क्रीन पे दी हुई इस पेड़ को ज़रा गौर से देखिएगा, ये कैसे उड़ रहा है। आज के इस एपिसोड में आप कुछ ऐसे फैक्ट्स के बारे में जानोगे जिसे सुन के आप हैरान हो जाओगे। और हाँ दोस्तों, वीडियो के एंड में आपके लिए एक बोनस फैक्ट है, इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप कोई भी अमेजिंग फैक्ट्स इस वीडियो में मिस ना कर सको। सो हेलो गाइज, मैं हूँ विजय और आप देख रहे हो दैट्स फैक्ट। फैक्ट नंबर 10। दोस्तों, कोको कोला की जो बोतल होती है वो आपने कभी ना कभी तो देखी होगी, जो कुछ ऐसी लगती है। लेकिन क्या आपको पता है कि कोको कोला की बोतल ऐसी बनने से पहले कुछ ऐसी दिखती है और फिर मैन्युफैक्चरिंग के बाद ऐसी बन जाती है ना अमेजिंग। फैक्ट नंबर 9। गाइस, ये थोड़ा सा अजीब फैक्ट है जिसे सुन के आप चौंक जाओगे कि आपका जो पाँव होता है वो आपकी फोरआर्म यानी हाथ के बराबर होता है, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख ही रहे होगे। और हाँ दोस्तों, आप भी जाके चेक कर सकते हो कि आपके हाथ आपके पाँव जितने बड़े हैं कि नहीं। फैक्ट नंबर 8। दोस्तों, क्या आपको ये पता है कि आप अगर स्पाइडर सिल्क को यानी मकड़ी के जाले का सिर्फ 500 ग्राम लोगे और उसे स्ट्रेच करोगे तो वो अपनी पूरी ही पृथ्वी को लिटरली में कवर्ड कर देगी। मतलब अगर आप धरती के एक सिरे से शुरू करोगे और फिर से धरती का पूरा चक्कर लगाकर उसी पॉइंट पर रिटर्न आओगे तो वो पूरी ही धरती को कवर कर लेगी, यानी पूरे 40,000 किलोमीटर्स। फैक्ट नंबर 7। दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमारे सोलर सिस्टम के सारे प्लैनेट्स एक टाइम में अलाइन हुए थे, यानी हमारे प्लैनेट्स एक सीधी रेखा में आए थे। और दोस्तों, वो जो टाइम था वो था 561 BC। और साइंटिस्ट ये प्रेडिक्ट करते हैं कि अगली बार हमारे सारे प्लैनेट्स 2854 ईयर में एक साथ अलाइन होने वाले हैं। फैक्ट नंबर 6। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एवेन्यू के सड़कों पर 552 स्क्वायर इंच के एरिया में बना हुआ मिल्स एंड्स पार्क इस पूरी दुनिया का अब तक का सबसे छोटा पार्क है। इसमें सिर्फ एक पेड़ है, वो भी क्रिसमस ट्री का। और इस पार्क की खास बात ये है कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। फैक्ट नंबर 5। गाइस, क्या आपको पता है कि बुरुज अल अरब जो कि दुनिया का पहला 7 स्टार होटल है, तो वहाँ जो भी गेस्ट रहने आते हैं तो उन्हें आईपैड दिया जाता है। वो भी ऐसा वैसा आईपैड नहीं, बल्कि 24 कैरेट गोल्ड से कवर्ड आईपैड दिया जाता है। और अगर उस आईपैड की गोल्ड की प्राइस की बात की जाए जिससे वो कवर्ड है, तो वो करीब होगी $10,200, यानी इंडियन प्राइस में उसकी अगर बात की जाए तो वो होगी करीब 7 लाख। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि किसी घर को सिर्फ बलून के सहारे उड़ाया जा सकता है, लाइक अप मूवी के सीन की तरह? तो क्या ऐसा रियलिटी में पॉसिबल है? तो इसका आंसर है जी हाँ गाइज। एक साइंटिस्ट और इंजीनियर की टीम ने मिलकर इस काम को सक्सेसफुली किया है। 300 वेदर बलून के सहारे इसे लॉन्च किया गया था और इसके ऊपर आपको इंटरनेट में हज़ारों आर्टिकल्स मिल जाएंगे। अमेजिंग बात तो ये है कि उन्हें कार्टून की फिल्म के सीन को रियल में करके दिखाया था। फैक्ट नंबर 3। क्या आपने कभी सोचा है कि जो स्पेस सूट होता है जिसे पहन के एस्ट्रोनॉट स्पेस में जाते हैं, तो स्पेस सूट का वेट बिना एस्ट्रोनॉट का कितना होता होगा? तो दोस्तों, बिना एस्ट्रोनॉट के सिर्फ उस स्पेस सूट का पूरा वजन करीब 127 किलोग्राम्स होता है। फैक्ट नंबर 2। गाइस, इस तस्वीर को गौर से देखो और ज़रा सोचो कि ये पेड़ कैसे उड़ रहा है। तो दोस्तों, ये कोई फोटोशॉप और एडिटिंग नहीं है, बल्कि ये एक तरह की पेंटिंग है। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऑप्टिकल इल्यूजन है जो कि उस आर्टिस्ट ने इसे इस तरह बनाया है कि अगर कोई इस ट्री को दूर से देखेगा तो उसे लगेगा ही नहीं कि ये कोई पेंटिंग है। एक बार इस क्लिप को देख लो जिससे आप सब कुछ समझ जाओगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो थैंक यू वेरी मच।
और अगर नहीं किया हुआ है तो कर क्या रहे हो यार, जाओ और सबसे पहले उस लाल सब्सक्राइब बटन को ग्रे में कट आउट कर दो और बाजू में एक बेल आइकन भी आएगा, उसे प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर दो। इससे हमारे आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन अपलोड होते ही आपको तुरंत मिल जाए। फैक्ट नंबर 1। गाइस, क्या आपने इस आवाज़ को कभी सुना है? जी हाँ, ये एक उंगली चटकने की आवाज़ है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी हम हमारी उंगलियों को चटकाते हैं तो उनमें से आवाज़ें क्यों निकलती हैं? तो दोस्तों, इसका साइंटिफिक रीज़न बहुत ही ऑसम है। तो मेडिकल साइंस ये कहती है कि हमारी उंगलियों के आसपास एक तरह का फ्लूइड होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड भी कहा जाता है, जो कि हमारी उंगलियों को टकराने से बचाती है। और जब हम हमारी उंगलियों को स्ट्रेच करते हैं तो तब हमारी उंगलियों के जॉइंट्स की भी स्पेस इंक्रीज हो जाती है, जिससे कि सिनोवियल फ्लूइड में घुली हुई गैसेस लाइक ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड की बुलबुले के रूप में बाहर निकलती हैं। और जब हम हमारी उंगलियों को स्ट्रेच करते हैं तब वही बुलबुले फूट जाते हैं, जिससे कि एक क्रैकिंग सी आवाज़ निकलती है, जिसे कि हम उंगलियां चटकना भी कहते हैं। और हमारी उंगलियां तब तक नहीं चटकती जब तक वो सारे गैसेस उस फ्लूइड में रीडिज़ोल्व ना हो जाए। इसके बाद उन गैसेस को उस फ्लूइड में रीडिज़ोल्व होने में करीब 15 से 20 मिनट लगते हैं। अब बारी है बोनस फैक्ट की। क्या आपको पता है कि एक ऐसा यूट्यूबर है जो पूरे ही यूट्यूब को लिटरली में खरीद सकता है, और उस यूट्यूबर का नाम है द बिल गेट्स, दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से एक। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और थैंक यू गाइज आपका कीमती समय देके इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। पसंद आई हो तो लाइक ठोको यार, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, क्योंकि नॉलेज तो बांटने से मिलता है ना दोस्तों। मैं मिलूंगा आपको ऐसे अमेजिंग वीडियोज़ में। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।